area of the circle, semicircle, quadrant. Okay, we have done. Okay, what is the area of the circle? What is the perimeter of the circle? Or you can say circumference of the circle. Okay, now today we are going to, there are two things in this topic, inside only the second topic. One is the area of the sector and one is the area of the segment. Okay, so first we will understand what is a sector and then we will see what is the segment. Okay. So first of all, what is a sector? Hello, Ishika. Good evening, ma'am. Okay, now you see this figure. Now you can see here major sector, minor sector. So what is a sector? The area enclosed with the two radius and the arc. Okay, this portion, the area enclosed with the two radius. This is one radius. OA is one radius and another radius is the OB and the arc. Okay, so this is the, this area is called the what? Sector. Okay. Whenever I'm saying sector, so you will, that is understood that it, we are talking about minor sector. Okay. If it is mentioned that you have to go with major sector, then you will always go with the minor sector. So this is a portion. This portion is called a sector. Okay. The area enclosed with the help of two arc and the, two radius and an arc is called the sector. So this area is what? O, A, B, P. Okay, this area is a sector and this one is the minor sector. Minor sector matlab chota wala sector. Okay, minor sector. Now this area is also same area enclosed with two radius. Okay, OA and OB and an arc. Okay, this area is also enclosed with two radius and an arc, but this is called major sector. Major sector. And this one is A, C, B, O. Okay, understood? So this is a major sector and this one is a minor sector. Understood? And whenever we are talking about sector, just sector, if it is written to find out the area of a sector, you will always go with the minor sector. If it is mentioned in the question major sector, then only you go with the major sector. So area of the minor sector plus major sector is the area of the सर्कल. यस और नो? माइनर सेक्टर जो है वो एक छोटा सा पोर्शन है, मेजर सेक्टर ये बिग वाला है. सो इफ यू आर गोइंग टू ऐड द एरिया ऑफ बोथ द मेजर सेक्टर एंड द माइनर सेक्टर, दैट विल बी इक्वल टू द एरिया ऑफ द सर्कल. ओके, सिमिलरली सी, माइनर सेक्टर एरिया प्लस एरिया ऑफ द मेजर सेक्टर इज इक्वल टू एरिया ऑफ सर्कल. सो इफ वन ऑफ द सेक्टर इज गिवन, ओके, एंड यू नो द एरिया ऑफ द सर्कल, देन यू कैन फाइंड आउट द अदर sector. Okay, like minor sector area you know. Okay, so you can find out the area of the major sector by subtracting it from the area of the circle. Okay, and similarly about the arc, the circumference. Circumference jo hota hai, ye wala portion hota hai na. So if you are going to add the arc, this APB plus AOB, then it will be the complete circumference of the circle. Understood this much, Shazan and Ishika? Yes, ma'am. So these notes are only here. Okay? The sum of arc of major and minor sector of a circle is equal to the circumference of the circle. Just now I told you, and the sum of the areas of major and minor sector of circle is equal to the area of the circle. Okay. Now comes how to find out the area of the sector. Okay, area of a circle is what? Ma'am. Yes. Ma'am, area of a minor sector, what's the formula, and area of major sector, what? See, first of all, what is the area of the circle? Area of circle is equal to pi r square. Now, this area is of 360 degree. Yeah, circle pura complete hota hai na, 360 angle, pi r square hota hai. Ab area of sector, agar area of sector nikaloge, to ye jo hai, this is angle theta. This is a part of a circle, not a complete circle. You need to find out this much part of the circle only. A, O, B, P. Okay. So what will be the area of the sector? Pi r square. But it will just not be only pi r square, because this pi r square will give you the area of the complete circle. Okay. So we need to find out this much portion circle only. This complete angle is 360 degree. Yes. So theta by 360 degree. Okay. So theta by 360 degree into pi r square will give you the area of the sector, that much portion area only. Okay. And now if you need to find out the area of the major sector, you can just subtract the area of the minor sector from the pi r square to get the area of the complete area of the major sector. Okay. Or
Same way, you can find out the area of the major sector also. Theta, I am writing theta 1 here, theta 2 upon 360 degree into pi r square. Understood? This one is of minor sector and this one major sector. Same formula is there. Either you go for minor or either you go for major. It's only the theta. Theta jo hai, वो क्या है आपका एंगल कितने एंगल के लिए आपको निकालना है. अंडरस्टूड अंडरस्टूड एनी डाउट शुजान. नाउ सिमिलरली इफ यू गो विद द सेमी सर्कल एरिया ऑफ द सेमी सर्कल एरिया ऑफ द सेमी सर्कल व्हाट इज द थीटा 180 डिग्री. ओके सो योर एंगल विल बिकम व्हाट 180 अपॉन 360 इट विल बी 1/2 पाई आर स्क्वायर. एंड सिमिलरली इफ यू गो विद द क्वाड्रेंट यू गो विद द क्वाड्रेंट व्हाट विल बी द 90 डिग्री सो 1/4 पाई आर स्क्वायर. ओके इफ यू रिमेंबर दिस फॉर्मूला इट विल हेल्प यू टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ सेमी सर्कल सर्कल और एनी पर्टिकुलर थीटा एंगल. Understood? Okay, whatever is your theta, either it is 180, it is 90, it is 100, it is 45 degree, whatever it is. Okay, this is the main formula. Theta upon 360 into pi. And if you are finding out the complete circle, it will be 360 upon 360. That will be 1. And you need to just put a formula pi r square. So remember this formula. This is a very important formula. Theta upon 360 into pi r square. Area of any part of a circle. Okay, now length of the but before the length of the sector we will just solve a question. Okay, tomorrow you will have assignment class also after class, so there we will do the assignment based on these portion that I am teaching you. Okay, now see here, the length of minute hand of a clock is 14 centimeter. Now you are having a clock. Okay, in clock two hands are there, everybody know, one is a minute hand and one is an hour hand. Hour hand is a smaller one and minute hand is a bigger one. Now it is telling you the length of the minute hand of the clock is 14 centimeter. So here you can take it as r, the radius of the circle as 14 centimeter. Find the areas because you need to, why I'm taking it as r, because you need to find out the area swept by the minute hand in 1 minute. Okay, now listen, you have to find out the area swept by the minute hand but not the complete area. 1 minute mein kitna aapka swept karta hai. So first of all we need to find out ke what is the angle covered when it is moving 1 minute. Jab jaise wo 1 minute move karta hai to kitna angle, for example 1 minute mein ye yahan par aa jata hai. Okay, so this angle theta we need to find it out. Yes or no? Yes. Okay, now in a 360 degree angle 360 degree circle angle, ye pura theta jo hota hai pure circle mein 360 degree hota hai. Yes, but what is the minute? How many minutes are there in a complete one circle? How many minutes are there? 360. Okay. So what will we have? 60 upon 360. Okay, we'll find out the this degree. Okay, we need to find out the degree by this. Okay, so what? 360. The complete angle is what? 360. Ma'am. Complete angle is 360 degree. And what is, how many minutes are there? 60 minutes are there. 60 minutes, sir. So what will be the answer? Ma'am, six degree. So 6 degree. This theta is 6 degree. Okay. Now, if you, what will be the area? Area by the. It will be pi r squared theta divided by 3. It will be theta upon 360 degree. Yes. Into pi r square. Now what is theta? Theta is 6 degree. We have find out upon 360 degree into pi, you can take 22 by 7 into r square. R is 14. 14 into 14. Okay. Now it will be what? I'm telling 2 minutes. Ma'am, it is 10.2 brock. Okay. 10.2 centimeter. Okay. Understood, Ishika? Ma'am, I'm not getting that out. Like why, what is in the question to pick out this theta? Now see, you first imagine in your mind. Okay, so what is it asking you in the question? The length of the minute hand. Okay, it is giving you the length of the minute hand. Okay, length of the minute hand aapko diya hua hai, or it is asking you that how much area that minute hand will swept in 1 minute. 1 minute mein kitna area minute hand cover karega us circle ka. ठीक है, एक क्लॉक जो है सर्कुलर क्लॉक है,
ठीक है, तो ये मिनट हैंड अगर सर्कुलर चाहे रेक्टेंगुलर, आपको मिनट हैंड कितना एरिया, तो मिनट हैंड एक पॉइंट पे फिक्स है और वो मूव कर रहा है तो वो सर्कुलर एरिया ही कवर करेगा, ठीक है, तो वो कितना एरिया कवर कर रहा है एक मिनट, समझ में आया क्वेश्चन निशिका? यस मैम। ठीक है, तो अब ये देखो ये तुम्हारा पूरा सर्कल है और ये तुम्हारा मिनट हैंड है, ठीक है, अब ये मिनट हैंड एक मिनट के बाद, सिर्फ एक मिनट में, पूरे 60 सेकंड होते हैं, एक क्लॉक में कितने मिनट होते हैं, एक राउंड में अगर एक राउंड लिया जाए 360 डिग्री में 60 मिनट होते हैं, तो एक मिनट में वो कितना एरिया, भी तुम इतना बड़ा बन रहा है इतना इतनी ज्यादा एरिया कवर भी नहीं कर पाएगा वो, एक मिनट में वो कितना एरिया कवर कर रहा है, तो ये क्या हुआ, ये एक सेक्टर हुआ, ये जो फॉर्म होगा ये दो रेडियस हो जाएगा, ये दोनों रेडियस और आर्क के बीच का एरिया जो होता है वो माइनर सेक्टर होता है, तो सेक्टर के एरिया निकालने के लिए हमें थीटा चाहिए क्योंकि ये छोटा सा एरिया कवर कर रहा है सर्कल के लिए, ठीक है, तो इस थीटा को हमें निकालना जरूरी है, हमारे पास रेडियस तो ऑलरेडी गिवन है क्योंकि ये जो आर्क है उसकी लेंथ दी हुई है, तो वी विल ट्रीट इट एज अ रेडियस, सो इट इज गिवन ऑलरेडी दैट इज 14 सेंटीमीटर, नाउ टू टेक आउट दिस एरिया वी नीड व्हाट, व्हाट इज द एरिया ऑफ द सेक्टर, थीटा अपॉन 360 इंटू पाई आर स्क्वायर, नाउ फॉर दैट वी नीड थीटा, थीटा क्या होगा, तो थीटा जो है थीटा फाइंड आउट कर रहे हैं, तो थीटा की थीटा कैसे निकलेगा, टोटल सर्कल का जो टोटल सर्कल में जो टोटल सर्कल है उसका क्या है डिग्री, 360 डिग्री है, ठीक है, अब कितने मिनट्स है, 60 मिनट्स है पूरे एक, उसमें हमें एक मिनट का चाहिए, एक मिनट में कितनी डिग्री हो रही है, एक मिनट कितना डिग्री लेगा, तो 60 से डिवाइड किया है, सो वी हैव गॉट दैट 1 मिनट इज इक्वल टू 60 डिग्री, मतलब एक मिनट में वो 60 डिग्री एंगल मूव कर रहा है, समझ में आया इशिका? यस मैम। ओके, अगर यहाँ पे मान लो कि 80 मिनट होता तो यहाँ पे आप 80 मिनट लिखती, अगर 30 मिनट होता तो 30 मिनट लिख, ठीक है, तो क्योंकि एक पूरे राउंड में 60, एक पूरे सर्कल में 60 मिनट्स होते हैं, तो हमें एक मिनट में कितना डिग्री मूव कर सकती है क्लॉक, ये निकालना है, 60 से डिवाइड करें, सो दिस 6 डिग्री इज द वैल्यू ऑफ द थीटा, अब ये थीटा हमने निकाल करके यहाँ रखना है इस फॉर्मूला में, 6 डिग्री अपॉन 360 डिग्री इंटू पाई आर स्क्वायर, आर की वैल्यू 14, अभी समझ में आया इशिका? यस, यू कैन कॉपी दिस कम्प्लीटेड, यस, नाउ वी विल सी, टिल नाउ वी हैव सीन द एरिया ऑफ द सेक्टर, नाउ वी विल सी द लेंथ ऑफ द आर्क ऑफ द सेक्टर, लेंथ ऑफ द आर्क ऑफ द सेक्टर मीन्स व्हाट, दिस पोर्शन, दिस इज द एरिया एंड दिस पोर्शन, ये जो है ये लेंथ, दैट इज सर्कमफेरेंस, द पार्ट ऑफ द सर्कमफेरेंस, ओके, जब सेक्टर बनता है सो व्हाट इज द सेक्टर, इट इज द एरिया बिटवीन द टू रेडियस एंड द आर्क, this arc, okay, so this arc is what, this is a part of a circle and this is a part of a circumference of a circle, yes, so we need to find out this, okay, ye length nikalni hai, theek hai, ye length kaise niklegi, same aapka circumference kya hota hai, 2 pi r, yes, circumference of yes, the circle is 2 pi r, now you are taking out the circumference for a particular angle, for a particular theta, this theta is what, a particular angle, kisi angle ke liye nikal rahe ho na, so again theta upon 360 into 2 pi r, this is the value of the l, okay, understood, this is the value of this r, pq, and we are saying it as l, understood Shazan and Ishika? Yes, okay. Ma'am. Now if we are asking you the area of the sector in terms of L, in terms of L, ठीक है, length के terms में, अभी आपने कैसे निकाला, theta के terms में निकाला ना, अगर मैं कहूँ what is the area of the sector in terms of length of the arc, length of the arc के terms में, then it will be 1/2 LR, okay, sometimes maybe in the question length is given, now you need to find out the area of the sector, so you can just directly put in the formula 1/2 LR. And get the answer. Okay. Now similarly, based on that, we'll see one question. Then we'll move on segment. Okay. Now it's written here in a circle of radius 28 centimeter. Now what is the radius of the circle? It is given as 28 centimeter. Okay. An arc subtends an angle of 45 degree at the center. Now an arc is holding an angle of 45 degree at the center. So value of theta is given. That is 45 degree. Find the length of the arc. And using it, find the area of the sector. Now here you need to find out length of the arc. And using this length only, you need to find out the area of sector. Sorry, sector, not sector. Okay, understood? So what will be the value of the length? Tell me, Ishika, can you tell me what will be the value of length? Ma'am, by using the formula theta upon 360 into 2 pi r, so here in place of theta, we will use 45 and solve it. Yes.
verify, put 45 and solve by R. Now tell me the answer after solving. R, ma'am, I got 11. Yes. Ma'am, R, they got 11. R is 11. Or 28. Arc, arc, arc. Achha, arc you got 20? 11 centimeter. It is 22 centimeter. Ma'am, I'm getting 22, the length. It is 22 centimeter. Shazan, see, you must have missed two there. Two I missed, yes, I missed two. Right. Okay, so it will be 22 centimeter. Good. Now you need to find out the area. Okay, 22 centimeter. Now area in terms of L is what? 1 by 2 LR. Now put in this. 1 by 2 into 22 into 28. Okay. Now you just multiply and get the answer. 308 will be the answer. Yeah. 308 centimeters. 308 centimeters square. Yeah. Understood? We'll do many questions tomorrow in assignment class. Okay. Now, segment of a circle. Now, till now, we have done what? Sector, area of the sector, length of the sector. Now, segment is a part of a sector, in fact. Circle ka to hai hi part. Wo segment ka bhi ek part hi hai. देखो व्हाट इज द ये कॉपी कर व्हाट इज द नाउ व्हाट इज द सेगमेंट सेगमेंट इज द एरिया बिटवीन अ कॉर्ड एंड द आर्क ये वाला एरिया है कॉर्ड ए बी जो है वो क्या है कॉर्ड है कि नहीं दो इट इज टचिंग टू पॉइंट्स अपोजिट पॉइंट्स ऑफ द सर्कल सो ए बी इज अ कॉर्ड एंड ए पी बी इज एन आर्क So, area enclosed between chord AB and arc AP. Now, arc का symbol जो है वो ऐसे ऊपर curve लगता है अगर curve लग गया है तो ये arc की बात हो रही है okay? So, this curve symbol above tells you that this is talking about arc. Okay? ये जो line है ये APB जो है वो एक arc है So, APB आप देखो ये एक arc है ठीक है सो ये एरिया जो है वो आपका क्या हो जाएगा सेगमेंट हो जाएगा सो हाउ यू आर गोइंग टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ अ सेगमेंट नाउ दिस फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ माइनर सेगमेंट नाउ मेजर सेगमेंट क्या होगा ये बाकी जो पोर्शन बचा ना ये पूरा आपका मेजर सेगमेंट हो जाएगा सिमिलरली इन लाइक वी हैव डन इन सेक्टर द एरिया ऑफ अ मेजर सेक्टर कैन बी इट इज इक्वल टू द एरिया ऑफ द सर्कल माइनस एरिया ऑफ द माइनर सेगमेंट ओके अगर आपको एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट निकालना है आपको माइनर सेक्टर निकाल चुके हो तो आप एरिया ऑफ द सर्कल में सब्ट्रैक्ट करोगे आपको मिल जाएगा नाउ हाउ यू आर गोइंग टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द सेगमेंट ये बताओ पहले एरिया ऑफ द सेगमेंट जो निकलेगा वो होगा ये एरिया ऑफ द सेक्टर ये पूरा सेक्टर का एरिया ऑफ सेक्टर माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल कौन सा ट्राइंगल ये ओ ए बी वाला ट्राइंगल ये जब ये ट्राइंगल सब्ट्रैक्ट करोगे एरिया ऑफ सेक्टर में से यू गेट द एरिया ऑफ द सेगमेंट अंडरस्टूड इशिका शिकान यू कैन टेक यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट फ्रॉम हियर आई हैव रिटन द फॉर्मूला दैट एरिया ऑफ द सेगमेंट इज इक्वल टू एरिया ऑफ करेस्पॉन्डिंग सेक्टर माइनस एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्म बाय कॉर्ड एंड द रेडियस ऑफ द सर्कल ओके कॉर्ड की लेंथ पर होना चाहिए आपके पास कॉर्ड की लेंथ क्या आप हाफ पाई आर स्क्वायर से निकालो सॉरी एरिया ऑफ क्या होता है Ma'am? Yes. Ma'am, what happened? Nothing. Okay, now area of the major segment kya hua? Pi r square, jo ki area hai circle ka minus area of the minor segment. Aur minor segment ka bhi vice versa. Okay, segment and sector. Maine aapko pehle hi mention kar diya hai. Note jo hai, ke whenever it is, if it is not mentioned in the question, that you need to find out the which portion area, that it is a minor segment or a major segment or sector, you'll always go with the minor one. Hamesha minor ke liye jaoge aap. Theek hai, agar mention nahi, sirf segment ya sector likha hai, to hamesha minor ka karoge. Agar mention hai major ya minor specially, to hi aap specific area uske liye karoge. Okay. Ma'am, over here, first we'll find the area of minor sector and then we will... subtracted by the area of circle, right? First, you will find out the area of the first segment. No, yes, ma'am. For over here, you need to find out the area of the sector and then subtract and the triangle to get the area of the. Okay, we need to find the area of triangle. We will do this question. Do it. I'm not solving right now. First, you try both of you. Find the area of the segment AYB. This portion area you need to find out. Radius is given 28 centimeter and AOB is 90 degree. So, first of all, area of the segment will be what? Formula? Area of sector, sorry. I'm pi r square minus theta upon 360 into pi r square.
मैम यू ट्रोल सेगमेंट, पहले सेक्टर का निकालोगे तब तो सेगमेंट की एरिया निकलेगी। शुजान कैसे निकालोगे सेगमेंट की एरिया, सेक्टर की निकाल के तो निकालोगे, उसके लिए तो अलग से कोई फॉर्मूला बताया ही नहीं है मैंने। उसका फॉर्मूला यही है कि सेक्टर की एरिया निकालोगे, उसमें सेगमेंट को माइनस, सॉरी ट्राइंगल को माइनस करोगे तो बची हुई एरिया तुम्हारी सेगमेंट है। तो थीटा तुम्हारा क्या है, 90 है, 90/360 क्या हो जाएगा, 1/4 है ना, 1/4 616 सेंटीमीटर स्क्वायर पाई आर स्क्वायर। आर का क्या है वैल्यू, 28 × 28, ठीक है। मैम आई गॉट आंसर, व्हाट इज योर आंसर, 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। 600 616 तुम्हारा, हाँ ये आया ना एरिया ऑफ द सेक्टर, यस हाँ ठीक है, एरिया ऑफ द सेक्टर तो ठीक आया। अब एरिया ऑफ द ट्रायंगल निकालो। एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने में थोड़ा दिक्कत है क्योंकि तुम्हें परपेंडिकुलर चाहिए ना, आइसोसेलस ट्रायंगल है, इक्विलैटरल ट्रायंगल का देखो यहाँ पे मैंने निकाल के रखा है, यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। हाँ आप थीटा अप्लाई कर लो तो ही निकाल पाओगे। ये जो है परपेंडिकुलर डिस्टेंस डालोगे ना इस पे, ओ एम पे परपेंडिकुलर हो जाएगा ना, ये परपेंडिकुलर हो जाएगा तो एंगल को बाइसेक्ट कर देगा तो 45 डिग्री हो जाएगा। या देखो ना ये 90 डिग्री है और ये आइसोसेलस ट्रायंगल है, तो दोनों एंगल तुम्हारा 45 45 होगा, होगा ना, ये दोनों एंगल तो तुम्हारा 45 45 हो जाएगा क्योंकि आइसोसेलस ट्रायंगल है। इसी का समझ में आ रहा है, Yes, ma'am. क्योंकि 28 28 है, दोनों साइड रेडियस है, दोनों साइड आपका सेम लेंथ है, तो इट विल बी आइसोसेलस ट्रायंगल। बीच में आपका एंगल 90 है, सो द अदर टू एंगल्स ऑब्वियसली विल बी सेम सिंस इट इज आइसोसेलस ट्रायंगल एंड इट विल बी 45 45। सो यू कैन अप्लाई कॉस 45 डिग्री डिपेंडिंग ऑन दिस, एंड बिकॉज यू नीड दिस वन ना, ये चाहिए इसकी एरिया, ये चाहिए ना, सो वैल्यू डायरेक्टली कॉस 45 बेटर। कॉस के साइन लगेगा मैम, देन साइन विल बी लाइक इट विल बी एक्स बाय 28, देन मैम विल गेट द वैल्यू फॉर दैट बेस, हम एएम का वैल्यू निकल जाएगा मैम। हाँ तो एएन का तो वैल्यू निकालना, तुम्हें तो परपेंडिकुलर की वैल्यू चाहिए ना, बेस ये ट्रायंगल की एरिया क्या हुई, तुम्हें बेस और वो दोनों चाहिए। अच्छा, बेस इनटू वो तुम्हें वैल्यू क्या चाहिए, एबी की भी वैल्यू चाहिए, एबी की कंप्लीट वैल्यू चाहिए और ओएम की भी वैल्यू तो चाहिए, तो साइन ओएम की, ओएम का वैल्यू क्यों चाहिए, और साइन 45 भी लगाओगे और कॉस 45 भी नहीं लगाओगे, ठीक है। देखो साइन 45 लगाओगे तो तुम्हें ओएम की वैल्यू मिल जाएगी मैम, तो साइन 45 लगाने से एएम का वैल्यू मिल रहा है, साइन की वैल्यू लगाने से एएम मिलेगा मैम। द एंगल मैम, एंगल ए विल 60 डिग्री राइट मैम, एंगल ओ मैम होगा 45 डिग्री मैम, वी विल पिक फ्रॉम देयर, लेकिन एंगल ए 60 क्यों होगा, नहीं मैम वहां से नहीं लेना मैम, साइन 45 मैम, साइन 45 वहां से लेंगे ना मैम, एंगल ओ से। हाँ तुम एंगल ओ से 45 ले रहे हो लेकिन एंगल ए भी तो 45 ही होगा मैम, बट क्वेश्चन में तो डायग्राम में मैम 90 डिग्री वहां पर पॉइंट किया हुआ एंगल ओ पर। हाँ तो एंगल ओ अगर 90 डिग्री है और ये आइसोसेलस अच्छा, हो गया तो ये दोनों भी तो 45 ही डिग्री होगा ना, समझ में आया ना। तो मैंने शुरू में बोला कि ये 90 डिग्री है और ये आपका आइसोसेलस ट्रायंगल है, तो ये दोनों 45 डिग्री होगा, ठीक है। सो आप साइन 45 लगाओ और कॉस 45। इशिका हैव यू गॉट इट, हाउ यू आर गोइंग टू अप्लाई, नो मैम, ये आपको पूछना चाहिए ना बेटा। देखो ये तो समझ में आया ना कि 45 डिग्री कहाँ पे लगा रहे हो, किसको लगा रहे हो 45 डिग्री, Yes, ma'am. है ना, ये देखो ये फिगर देखो, यहाँ पे ये वाला एंगल मैं कह रही हूँ 45 डिग्री हो गया क्योंकि आइसोसेलस ट्रायंगल है, ये दोनों एंगल सेम होंगे, अब बीच में 90 डिग्री ऑलरेडी मेंशन है तो ये दोनों 45 डिग्री है ना। तो अब यहाँ पे जो है ये साइन 45 और कॉस 45 लगाओगे, देखो तुम्हें क्या चाहिए, ट्रायंगल की एरिया होती क्या है, ट्रायंगल की एरिया क्या होती पहले ये मुझे बताओ। हाफ बेस इंटू हाइट, तो बेस क्या होगा यहाँ पे, तुम्हें क्या क्या चाहिए, बेस की वैल्यू क्या है, बेस है ए बी 28, यहाँ पे बेस की वैल्यू तुम्हारी है ए बी और हाइट होगा तुम्हारा ओ एम, यस इशिका, यस मैम, ठीक है। तो हाइट बेस तुम कैसे निकालोगे, इसीलिए हम यहाँ पे साइन 45, देखो अगर यहाँ ये है 45 डिग्री तो ये तो हो जाएगा उसके हिसाब से बेस, है ना, ये हो जाएगा बेस, अगर कॉस लगाओगी तो ये वैल्यू आएगी, अगर कॉस 45 डिग्री लगाओगे तो ये ए एम की वैल्यू पता चल जाएगी, ओके, और ए एम और एम बी दोनों इक्वल होगा, ठीक है। सो कॉस 45 की वैल्यू क्या होती है, 1/√2, ओके, ठीक है, सो 1/√2 होती है, तो यहाँ पे देखो मैंने सॉल्व किया हुआ है, कॉस 45 डिग्री की वैल्यू क्या होगी, ओ एम अपॉन ओ ए, ओके, सो इट विल गिव यू 1/√2 इज इक्वल टू ओ एम बाई 28, तो ओ एम की वैल्यू क्या हो गई, ये वैल्यू हो गई 28/√2, ये समझ में आया इशिका,
ओएम की वैल्यू क्या हुई? विल बी 28 इस अपॉन टाइप रूट टू डिवाइडेड बाय टू, राइट? हम नीचे रैशनलाइज, अच्छा इनटू टू भी, ठीक है, उसी तरह से साइन 45 जब लगाओगे तो साइन 45 की वैल्यू क्या हो जाएगी? एम। इसने यहाँ पे जो लगाया हुआ है ना, यहाँ पे जो मैंने पहले से करके रखा है, वो इसको 45, इसको 45 ले रहा है, ठीक है। मैं अभी आपको बता जो रही हूँ ना, ये वाला 45 बता रही हूँ, जो भी आप लगाओगे। लेकिन अगर आप मेथड से ही लगा रहे हो तो सेम ही आपका आना है, क्योंकि दोनों 45 है ना। सो इट विल अगेन बी 28 अपॉन रूट टू, ठीक है। सो आपकी आपकी बार क्या वैल्यू आई? 28 इंटू रूट टू, ठीक है। ओके, सो ए बी कंप्लीट, ए बी की वैल्यू क्या होगी? देखो यही तुम्हारा, ये तुम्हारा हाइट भी इतनी ही आई है, बेस भी इतना ही आया है, ठीक है। क्योंकि 45 डिग्री की वैल्यू 1/√2 ही होती है, ठीक है, दोनों की, चाहे कॉस 45 हो चाहे साइन 45 हो। सो दिस इज योर बेस एंड हाइट निकालियो, लेकिन बेस जो है वो हाफ बेस की वैल्यू निकली है, दैट इज एम, ठीक है। सो पूरा बेस की वैल्यू क्या होगी? मल्टीप्लाई करोगे 2 से, तो जब 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा? रूट टू, और ऊपर 2 को लिख लो, √2 × √2। सो आ गया आंसर 28 × √2, ठीक है। सो नाउ यू कैन पुट इन द फॉर्मूला ऑफ अ ट्राइंगल, हाफ इंटू 28 √2 × 28 √2, √2 √2 कैंसिल हो जाएगा, सो हाफ इंटू 28 × 28 हो जाएगा, ठीक है। 2 से 8 28 कैंसिल कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, यू विल गेट 392 एज योर एरिया ऑफ द ट्राइंगल, एंड व्हेन यू विल सबट्रैक्ट यू विल गेट दिस। अभी समझ में आया इशिका? शजान तुम्हें कोई डाउट है यहाँ तक? नहीं, इशिका मैम इस टाइप के क्वेश्चंस में मैम कॉस मैम ये सब भी यूज होता है। हाँ, मैथ्स में देखो, मैथ्स इनफैक्ट फिजिक्स में भी, आप अभी तो आपको इतना यूज नहीं हो रहा है, जब आप 11th 12th में जाओगे तो मैथ फिजिक्स में भी आपका कॉस साइन सब आ जाएगा, ठीक है। और मैथ्स में भी इनफैक्ट क्वेश्चंस आपको, मतलब आपको इसीलिए लगता है ये सारी चीजों में थोड़े, अब एक ही तरह से चीजें नहीं होती है ना, उसमें बहुत सारी चीजें अटैच हो जाती है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन है, आप जैसे अब स्टैटिस्टिक जाओगे तो स्टैटिस्टिक में आपको नॉर्मल कैलकुलेशन ही करना है ना, तो उसमें वही वैल्यूज रहेंगी। लेकिन दिस इज ये आपका थोड़ा ज्योमेट्री क्वेश्चन है ना, तो ज्योमेट्री में एंगल्स आते हैं, है ना। तो एंगल आएगा तो आप साइन कॉस भी लाओगे, क्योंकि साइन कॉस क्या होता है, पूरा एंगल पे बेस होता है और आपके ट्राइंगल के उस पे बेस होता है ना। कई बार बताओ ना, कैसे निकालोगे ओ एम और ए एम? आप इस तरह से अगर साइन कॉस लगा लिया आपने तो बहुत इजिली निकल गया, है कि नहीं? ओके, यस मैम। मैम ये 2 × 28/√2 को सॉल्व। ये बेटा से फॉर्मूला लगा, आप देखो कॉस को जो लगाई हो, कॉस 45 डिग्री क्या होता है? 1/√2 होता है। कॉस 45 डिग्री की वैल्यू क्या हो? बेस इंटू हाइट, सॉरी बेस इंटू हाइपोटन्यूज। तो बेस क्या है यहाँ पे? देखो ये वाला एंगल लो, क्योंकि यहाँ पे आगे अभी मैंने यही वाला एंगल लिया हुआ है, तो बेस क्या हो जाएगा? ओ एम, ओ एम बेस हो गया, तो ओ एम लिया है, और हाइपोटन्यूज तुम्हारा ए ओ है, ठीक है। सो ओ एम ही तुम्हें निकालना है, ए ओ तुम्हें 28 दिया ही हुआ है। कॉस 45 डिग्री की वैल्यू तुम्हें पता है कि 1/√2 होती है, तो 1/√2 इज इक्वल टू ओ एम अपॉन 28। तो ओ एम की वैल्यू क्या हो जाएगी? 28/√2। अंडरस्टूड? ओके, और उसी तरह से तुम साइन लगाओगे बाद में। साइन क्यों लगाओगे? क्योंकि तुम्हें बेस की भी वैल्यू चाहिए, अभी तो तुमने सिर्फ ओ एम की वैल्यू निकाली है, ठीक है। तो बेस की वैल्यू जब निकालोगे तो बेस के लिए साइन लगाओगे, साइन 45 डिग्री। ये मैं यहाँ पे रफ कर देती हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन होगा। यही वाला एंगल ले, ठीक है, ये 45 डिग्री, ठीक है। साइन 45 लोगे तो क्या हो जाएगा? ए एम अपॉन ए ओ, तो ए एम अपॉन ए ओ करोगे तो क्या हो जाएगा? अगेन साइन की वैल्यू जो है 1/√2 हो जाएगी, और ए एम, ए एम अपॉन 28 हो जाएगा, तो ए एम की वैल्यू हो जाएगी 28/√2। लेकिन ए बी जो है वो पूरा लॉन्ग डिस्टेंस, और ये तुमने ए एम ही सिर्फ निकाला, ए एम जो है हाफ डिस्टेंस हुआ, और ओ एम जो है वो परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करता है उसको, ठीक है। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर रहा है, इसलिए ए एम का डबल लोगी, मल्टीप्लाई कर दोगे 2 से, तो तुम्हें ए बी की वैल्यू मिल जाएगी। 2 से मल्टीप्लाई करने पे ये अगेन तुम्हें आ गया 28/√2, ठीक है। ये कॉपी कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। गॉट इट इशिका नाउ? यस मैम। कल और भी असाइनमेंट्स भी होंगे, सो वहां पर भी डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जब आप कई क्वेश्चंस करते हो ना, इसको अच्छे से पहले घर पे देखना एक बार, ठीक है, खुद से सॉल्व करना, ठीक है, या देख कर ही खुद से लिख लिख के सॉल्व करना। अगर डाउट भी है ना तो देख लेना, देख कर भी खुद से कॉपी पे करना कि कैसे कैसे कौन सा स्टेप हो रहा है, और उस स्टेप को क्लियर कर दी जाना माइंड में, अगर देख के भी कर रहे हो तो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप क्वेश्चन कॉपी कर रहे हो तो आप सीखते नहीं हो, डिपेंड करता है कि आप कर कैसे रहे हो, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन देख कर भी सीखना है तो सॉल्व क्वेश्चन को जब आप करते हो तो उसको स्टेप बाय स्टेप कॉपी पे करो, और एक एक स्टेप को क्लियर करते जाओ कि ये स्टेप क्यों हो रहा है, ठीक है। उस तरह से आप क्वेश्चन को अंडरस्टूड कर लेते हो,
और इस तरह से आप 5-6 क्वेश्चन 10 क्वेश्चन कर लेते हो ना कॉपी करके भी, तो आप बाकी क्वेश्चन खुद से कर ले, ठीक है? यस। शैल आई मूव ऑन? यस। कॉपी हो गया, इस क्वेश्चन को ट्राई जरूर करना। सो यहाँ पे आपका टॉपिक सेकंड फिनिश हुआ है, मतलब कि एरिया एरिया ऑफ द सर्कल में ही 3 टॉपिक थे, उसमें से सेकंड टॉपिक आपका था एरिया ऑफ द सेक्टर एंड एरिया ऑफ द सेगमेंट, ये फिनिश हुआ है, ठीक है? प्रेजेंट एरिया ऑफ कॉम्बिनेशन फिगर। अब इसके बाद है एरिया ऑफ द कॉम्बिनेशन ऑफ प्लेन फिगर, और इसमें से एक 4 नंबर का या 6 नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है? सिक्स इज नॉट देयर आई थिंक। तो 6 नहीं तो 5 होगा। हाँ 5 है मैम। हाँ तो 5 नंबर का या 4 नंबर का जरूर आएगा। अभी क्या अभी इस बार पैटर्न में कौन कौन से क्वेश्चन, मतलब किस किस मार्क्स में चल रहा है, क्योंकि पैटर्न चेंज हुआ है। 1, 2, 3, 4 और 5। 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5। yes. वैसे भी 6 मार्क्स का कभी भी डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता था, 6 मार्क्स के जब भी क्वेश्चन आते भी थे पहले, तो उसमें 2 क्वेश्चन हमेशा अटैच होता था, ये क्वेश्चन नहीं होता था, उसमें 2-3 कॉम्बिनेशन होते थे, ठीक है? सो ये 5 मार्क्स के या 4 मार्क्स में ये क्वेश्चन आएंगे आपको कॉम्बिनेशन वाले फिगर के, ठीक है? अब यहाँ पे कुछ कुछ कॉम्बिनेशन है, इसलिए देखो अभी आपको कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर के आपको मेन एरिया ही निकालना, ठीक है? यू हैव टू फाइंड आउट द एरिया। सो एरिया ओनली सर्कल विल नॉट बी देयर, ओनली सेगमेंट विल नॉट बी देयर, स्क्वायर्स विल आल्सो बी देयर, सम जनरल शेप्स विल आल्सो बी देयर, ओके? सो यू शुड नो द फॉर्मूला, ओके? मेंसुरेशन चैप्टर इज ऑलरेडी देयर, सो दिक्कत नहीं होगी, बट स्टिल एरिया ऑफ द ट्राइंगल यू आर ऑलरेडी यूजिंग फ्रॉम क्लास 6 ओनली। So what is the area of the triangle? Half into base into height. You should know this. Area of the equilateral triangle. Agar equilateral triangle hai, so root 3 upon 4 into side square. Okay. In fact, in Heron's formula, in your class 9th Heron's formula, all the 3 triangles areas are discussed. Formula is already discussed. Yes, ma'am. Okay. Now area of the rectangle, already know length into breadth. एरिया ऑफ द सर्कल इज साइड स्क्वायर, ओके? आज थोड़ा देख लेते हैं बस यही, थोड़ा डिस्कस करेंगे। एरिया ऑफ द स्क्वायर ही बोला है मैंने, सर्कल, ओके, मे बी स्लिप हो गया और टंग, लेकिन एरिया ऑफ द रेक्टेंगल इज लेंथ इनटू ब्रेथ, एरिया ऑफ द स्क्वायर इज साइड इनटू साइड, ओके? नाउ कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर होंगे, कई तरह के कॉम्बिनेशन होंगे, तो फर्स्ट टाइप का कॉम्बिनेशन क्या है? कॉम्बिनेशन ऑफ सर्कल, सेमी सर्कल एंड स्क्वायर, रेक्टेंगल आर गिवन, ओके? सर्कल या सेमी सर्कल और स्क्वायर और रेक्टेंगल हो सकता है, ठीक है? अभी आप जो फिगर देख रहे हो मेरे साथ, वो क्या है? ओके, बिग डिपेंड करता है कि आपको एरिया निकालने के, आपको शेडेड पोर्शन की एरिया निकालनी होगी, ठीक है? वहां पे मेंशन होगा एरिया ऑफ द शेडेड रीजन। अब यहाँ पे शेडेड रीजन क्या है आप देखो, तो अब शेडेड एरिया तो आप निकाल नहीं सकते डायरेक्टली, शेडेड एरिया डायरेक्ट निकाल सकते हो? नो मैम, फर्स्ट व्हाट वी विल डू, वी विल फाइंड एरिया ऑफ स्क्वायर देन एरिया ऑफ सर्कल, एंड इफ देयर आर 4 सर्कल, सो वी विल मल्टीप्लाई इट बाय 4 एंड देन सब्ट्रैक्ट बोथ ऑफ देम। यस, ठीक है, इशिका समझ में आया? यहाँ पे एरिया ऑफ शेडेड जो सर्कल है उसको निकालने के लिए आप क्या करोगे, ये आपको जो भी फिगर होगा उसके अकॉर्डिंग आपको देख के एनालाइज करके सोचना होगा कि आपको करना क्या है, स्टेप क्या करना है। सबसे पहले तो बिगेस्ट फिगर जो है वो आपका स्क्वायर है, उसके अंदर ही सब कुछ है, सो यू आर गोइंग टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द स्क्वायर। स्क्वायर की एरिया कैसे निकालोगे? लेंथ इनटू ब्रेथ। नाउ आप अगर देखो क्वेश्चन में, सो ओनली साइड दिया है आपको स्क्वायर का 12 सेंटीमीटर, ठीक है? सिर्फ स्क्वायर का साइड दिया है, और आप ये देखो कि चारों जो सर्कल है ना वो इक्वल साइजेस के हैं, ठीक है? चारों सर्कल इक्वल साइजेस के हैं, तो ये आपके लिए बोनस है, ठीक है? सो आपको एक सर्कल का डायमीटर जो होगा वो हो जाएगा 12 का हाफ, दैट इज 6, और फिर 6 का हाफ होगा एक सर्कल का रेडियस, ठीक है? सो आपको रेडियस मिल गया एक सर्कल का। शुजान, डाउट? यस मैम, हैविंग डाउट हाउ यू आर फाइंडिंग डायमीटर। डायमीटर का फाइंड कर रही हो, सर्कल का रेडियस दिया है क्वेश्चन में। नो मैम, ओनली साइड ऑफ स्क्वायर इज गिवन। यस, तो साइड ऑफ स्क्वायर जो दिया है, तो उसका एक साइड में 2 सर्कल है, तो साइड का हाफ करोगे तो एक सर्कल का डायमीटर पता चलेगा, उसको और हाफ करोगे सो रेडियस मिलेगा। समझ में आया? यस, ओके, फाइन, ठीक है। सो एक सर्कल का रेडियस आपको मिला 3 सेंटीमीटर, ओके? सो 3 सेंटीमीटर से आप एक सर्कल का एरिया निकालोगे, उसको 4 से मल्टीप्लाई करोगे और कंप्लीट एरिया ऑफ स्क्वायर से सब्ट्रैक्ट करोगे, जो बचा हुआ एरिया है वो आपका शेडेड एरिया हो जाएगा, ठीक है? अंडरस्टूड, ठीक है, समझ में आया? इस क्वेश्चन को कॉपी करो, करना, ठीक है? आई विल डू इट नाउ। नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो, टाइम इज ऑलरेडी ओवर, स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद और भी एक दो क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन दे रही हूँ, ठीक है? फिर डिस्कस करेंगे, फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग यही करने वाले हैं कल।
ठीक है, मोस्ट प्रॉब्ली मैं ट्राई करूंगी कल खत्म हो जाए, बिकॉज ऑलरेडी सितंबर भी स्टार्ट हो चुका है, 1 वीक 10 डेज जा चुका है, सो वी नीड टू फिनिश द सिलेबस ऑल्सो. अभी वो बाकी आपको ना स्टिग्नोमेट्री करने डिस्टेंस, करा दिया है, बट वो हाइट एंड डिस्टेंस लेफ्ट है ना, यस मैम, यस मैम. तो टिग्नोमेट्री के बाद वाला हम हाइट एंड डिस्टेंस करेंगे, क्योंकि टिग्नोमेट्री आपको क्लियर हो चुका है, सो इट्स गुड दैट कि हम हाइट एंड डिस्टेंस स्टार्ट कर दें. ठीक है, ये खत्म करने के बाद में हाइट एंड डिस्टेंस ही स्टार्ट. ठीक है, हाइट एंड डिस्टेंस में ज्यादा कुछ नहीं है, उसमें वही सारे एंगल्स वैल्यू पता होनी चाहिए, और साइन कॉस टैन थीटा क्या है, किस कैसे कैलकुलेट करते हो, सब पता होना चाहिए. मैम सब पता है, बट स्टिल आई एम फेसिंग प्रॉब्लम्स मैम सॉल्विंग क्वेश्चन. वो प्रॉब्लम जो है ना शजान, वो आपको आती है उसके वजह से, क्या कहते हैं, वर्ड प्रॉब्लम्स के वजह से. यस है ना, तो वर्ड प्रॉब्लम्स के लिए क्या, तुमने आदि शर्मा सॉल्व कर रहे हो जिसको मैम समय, आरटी शर्मा, एनसीआरटी, आरएस अग्रवाल मैम, सॉल्विंग एवरी. तो उसके वर्ड प्रॉब्लम्स को ना एनालाइज किया करो थोड़ा सा. ठीक है, देखो सिर्फ क्वेश्चन करते जाना नहीं है, उसको एनालाइज भी करना है. नहीं कभी मैम, कभी हम लिखी समझ के क्वेश्चन करते हैं. वो कुछ कुछ क्वेश्चन उसमें ऐसा है कि मैम वैल्यूज नहीं दिया हुआ है, सिर्फ बीटा टीटा और ये सब को यूज करके मैम वैल्यू निकालना है, तो बहुत ज्यादा लेंदी हो जाता है क्वेश्चन. एक क्वेश्चन वो मैम हमारे थोड़े से आपको बताएंगे. लेंथी होते हैं, लेकिन तुम अभी पहले वैल्यूज के साथ ट्राई करो अगर वो लेंथी होते हैं. ठीक है, उसके बाद यहाँ पर भी क्वेश्चन बहुत सारे ही रहेंगे, असाइनमेंट में भी काफी सारे क्वेश्चन है, डिस्कस करेंगे. वर्ड बाकी सब प्रॉब्लम जनरली कभी कभी प्रॉब्लम क्रिएट करता ही है, वो तुम्हारे साथ ही सबके साथ ही है. ये वाला क्वेश्चन करो, स्क्रीनशॉट लो, और ये सॉल्व करने के लिए ट्राई करना, फिर कल डिस्कस करेंगे इसको कैसे करोगे आप. ठीक है, इज इट एरिया वो मैम क्वाड्रेंट है मैम, फाइंड द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन. मैम इज इट क्वाड्रेंट दैट फ्लावर पेटल नो, हाउ कैन इट बी अ क्वाड्रेंट? आस्क मैम क्वाड्रेंट तो 1/4 हो जाएगा ना. व्हाट इज दैट शेप, कैन टेल, सेमी सर्कल. सेमी सर्कल तो वो पूरा हो गया, सेमी सर्कल तो ये पूरा ये हुआ सेमी सर्कल. ओके मैम, वी विल हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर एंड ऑल लाइक इनर सेक्टर राइट. देखो सेमी सर्कल निकालोगे ना, ये सेमी सर्कल हुआ, ये सेमी सर्कल हुआ, अगर इन दोनों सेमी सर्कल को निकाल करके अगर तुम स्क्वायर में से माइनस करोगे तो इसका एरिया मिल जाएगा, इसका एरिया मिल जाएगा, है ना. बट स्टिल वी डिडंट गेट द शेडेड पार्ट. ठीक है, देखो फिर इसका एरिया माइनस करोगे, उसी को मल्टीप्लाई करोगे 2 से ना, हाँ तो वो उसका एरिया मिल जाएगा 1, 2, 3, 4 का. फिर सब्ट्रैक्ट कर देना एरिया ऑफ सर्कल, एरिया ऑफ स्क्वायर, आई विल ट्राई. एरिया ऑफ फर्स्ट रीजन प्लस एरिया ऑफ थर्ड रीजन, एरिया ऑफ ABCD माइनस. हाँ देखो वैसे ही किया हुआ है. ओके ट्राई करना. हो गया, स्क्रीनशॉट ले लिया. इशिका, शजान, यस मैम, यस मैम.